सब नहीं ब्रांडेड वन ब्रांडेड लोग तुझे सिर्फ देख सकेंगे, कोई खरीद नहीं पाएगा। मोटिया भैंस कार मम्मी शामी साड़ी जावे से बात मखा कई साड़े खावे ते खार। देखो पैसा कमाओ और बॉडी जरूर बनाओ, क्योंकि जब 4 बंदे घेर लेते हैं तो उस वक्त पैसा नहीं बॉडी ही काम आती है। मैं अक्सर ये बात